perpendicular distance of a point. It's 1y1 on the line ax plus by plus 2 0 b equals to modulus of a1 plus by1 plus 2 root of a square plus b square. Here this is, and this equation is say x plus dy plus c equals to 0. And say this is the point having the coordinate x, 1, y. Write down, let us consider a problem on this. General equation is given how to find directly the distance of a point from the line. How to find a distance of a point from the line. Here, this is called the perpendicular distance. This is the formula of finding the distance of points from the line. Px1y1. Ax plus by plus c0. It's a direct formula is ax1 plus by1 plus c upon root of x plus c. It is called the perpendicular distance of a point from the line ax plus by plus c. Because if you have a line, then there may be a point outside the line, and I will find the distance of the point from the line x plus by plus c. This is formula of finding the distance of a point from the line x plus by plus c. Now we can use this formula of finding the distance of a point from the line. Suppose find the distance of a point. C5 from the line 3x plus 4y plus 7 equals to 0. Tell me that what will be the numerator of the distance. Find the distance of a point from the line x plus 4y plus 7. Here this is the line and you have this point and you have to find this distance. The formula is c will be modulus of distance fine aega distance aapko find karna hai ax1 matlab ax1 what is a by1 yes ha barabar hai denominator 5 hai denominator 5 hai denominator will be 5 डिनोमीटर 5 मिला सबको डिनोमीटर 3 स्क्वायर प्लस 4 स्क्वायर 16 प्लस 9 25 रूट 25 5 अब न्यूमरेटर x1 y1 की जगह 3 5 पुट करो और ab की जगह 3 4 पुट करो c की जगह 7 सब्स्टिट्यूट द वैल्यू न्यूमरेटर बताइए सब लोग x1 plus b by 1 plus c upon root of x square plus b square. x1 plus b by 1 plus c upon root of x square plus b square. Put the value. Pass. Are very simple to substitute. X1, Y1. AX plus BY plus C. A is 3, B is 4, C is 7. So it will be what? Distance will be modulus of 3 into yes, X1 is what? 3 plus 4 into Y1 is 5. Plus 7 upon what is your root of a square plus b square, c square plus 4 square. It will be 25 square root of 25 5.
square root of 25. 3 are 9. 4, 5 are 20. Plus 7. What is the numerator? Numerator, batayye. What is the numerator? Numerator, sir, se calculate karke dekhi. 36. और डिनोमिनेटर 25 का स्क्वायर रूट 5, तो ये हो जाता है 36/5, दिस इज योर आंसर. डिस्टेंस, डिस्टेंस इज 36/5. डायरेक्ट मेथड ऑफ फाइंडिंग द डिस्टेंस. नेक्स्ट, how to find the distance of the point from the line. Perpendicular distance of point from the line is less inverse ax1 plus by1 plus c upon root of a square plus b square. 36 upon. Not calculator upon 5. 36 upon 5. See the formula. Here again, let us consider another example. Another example. You will see that. Next example, if you were asked, find the perpendicular distance of. Okay. Next, 36, 36. Let's see next problem. Perpendicular distance. Dusra problem dekhte. Distance of point. Minus 3, 4. See the point. From the line. 2x plus 5y. प्लस 8 इक्वल्स टू 0. ये लाइन है, तो करना क्या है, माइनस 3/4 को एक्स वन वाई वन कंसिडर करना है और 2x प्लस 5y प्लस 7 इक्वल्स टू 0 को किस पे कंपेयर करने का, x प्लस बी वाई प्लस सी 0. पहले पूरे कंसेप्ट सीख लो, पूरे कंसेप्ट सीख लो. तो बताइए a का वैल्यू कितना है, 2. व्हाट इज वैल्यू ऑफ 5? व्हाट इज वैल्यू ऑफ 7? How you find the perpendicular distance from the line 2x plus 5y plus 8 equals to 0. x1 y1 is minus 3 comma 4. Substitute the value of x1 as a minus 3 and y1 as a 4. So in the place of 2x plus 5y plus 8 0, x or y ki jagah aapko substitute karna hai. Agar hum substitute karenge, simple formula hai, kuch nahi hai. X ke jagah ye x coordinate. Y के जगह ए वाई कॉर्डिनेट, ए ऐसा ही रहेगा और डिनोमीटर में रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर. सो दिस विल बी योर फॉर्मूला, यू विल हैव दिस टाइप ऑफ फॉर्मूला. कितना है, 21 अपॉन रूट 29. 2 4 5 5 29 25 4 21 बराबर रूट 29 डिनोमिनेटर में देखिए ऐसे लिखना माइनस 3 4 पॉइंट है ना फॉर्मूला डी इक्वल्स मॉडुलस ऑफ 2 4 a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर मॉडुलस ऑफ 2 4 a स्क्वायर प्लस b स्क्वायर सो 2x प्लस 5y प्लस 8 आपका इक्वेशन है ना 2x प्लस 5y प्लस 8 और माइनस 3 4 आपका पॉइंट है ना. हाँ, यस, सब्स्टिट्यूट करना है सब लोग ध्यान से. इट विल बी ये कितना है, ये कितना है 2, ये कितना है माइनस 2, 5, बी कितना है 5, व्हाट इज वाई 4, व्हाट इज कॉन्स्टेंट 8 अपॉन रूट ऑफ 2 4 प्लस 5 5 25. अभी कैलकुलेशन करो, माइनस 6 प्लस 20 प्लस 8, 28 माइनस 6 गलत होता है, सही है, देख लो
एक्स प्लस फाइव आए ना आपका 22 कैसे 21 कैसे आए अपॉन रूट 29। फाइनल आंसर बोलिए। ओके 22 अपॉन रूट 29, सबको समझ में 22 अपॉन रूट 29। ओके सो दिस इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट फ्रॉम द लाइन, दिस इज कॉल्ड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फ्रॉम द लाइन। Very simple way of finding the perpendicular distance of point from the line. Write down always simultaneously with the problem. Now the next question, similar to this. Again, our question is there. What is the perpendicular distance of point? What is the perpendicular distance of a point? 5 minus 7. 5 minus 7 from the line. Three x plus 6y plus 9 equals to 0. Correspond. D equals to modulus of ax dy1 plus c upon root of x square plus d square. It's only a random problem. So, what will be? See, 5s are, 5x ke jaga aega na? So, 3 into 5 plus 6 into minus 7 plus 9 upon root of, root ki value, d square plus 6 square. Tell me the numerator. 3 5s are 15, 6 7s are 42 plus 9 minus 42. What will be the numerator? Numerator kya hoga? आपको सिर्फ कैलकुलेट करना है 3 इंटू 5 6 इंटू 7 प्लस 9 न्यूमरेटर बताना है। 5 are 15, यस 6 7 are 42 माइनस प्लस 9, 15 प्लस 9 24, यस माइनस 18 अपॉन रूट ऑफ डिनोमीटर 3 3 are 9, 6 6 are 36 प्लस 9 45। तो न्यूमरेटर आएगा, न्यूमरेटर आएगा मॉडुलस ऑफ माइनस 18 अपॉन रूट 45। अभी आपका आंसर आएगा, अभी मॉडुलस नेगेटिव का वैल्यू होता है पॉजिटिव, 8 अपॉन रूट 45। नाउ 45 रिटर्न एज व्हाट? रैशनलाइज द नंबर रूट 45, इफ पॉसिबल तो रैशनलाइज करो, इस टर्म्स निकालो, जरूरत नहीं रैशनलाइज, ठीक है रहने दो बाद में। 18 अपॉन रूट 45, 9 रूट 5 मतलब 3 रूट 5 और 6 अपॉन रूट 35 विल बी योर आंसर इफ यू वांट टू कैलकुलेट। यू गॉट द फॉर्मूला ओनली, यू हैव टू रिमेंबर द फॉर्मूला, परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फ्रॉम द लाइन। एनीबडी हैज द डाउट टू फाइंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फ्रॉम द लाइन? कभी कभी फाइनल आंसर कभी कभी करना पड़ता है रैशनलाइज, अभी नहीं बट समटाइम्स। नेक्स्ट फाइंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फ्रॉम द लाइन, कंसेप्ट थोड़ा सा बदलता जाएगा। थोड़ा सा बदल चुका है।
आवाज आ रहा है क्या आपको? हेलो, ठीक है। फाइंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ डिस्टेंस आ रहा था डिस्टेंस ऑफ 4 5 फ्रॉम द लाइन। प्रॉब्लम थोड़ा बदलेगा। ठीक है, फाइव वाई -22 इक्वल टू 0 करो। आपका टाइम स्टार्ट है। एंड परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ 4 5 फ्रॉम द लाइन एक्स प्लस 5 वाई -22 इक्वल टू 0। कितना आएगा डिस्टेंस? परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फ्रॉम द लाइन। कैलकुलेशन करो। 3 x 5 y -22। तो डी विल बी व्हाट? 3 x 5 y -22। थ्री थ्री जार 9, 5 5 जार 25 प्लस 9 34 रूट, 3 4 जार 12, 5 5 जार 25, 15 अपॉन रूट 34। सब लोगों ने किया है? कैलकुलेशन करो। यू आर ऑल हैव टू सॉल्व इट। ट्राई टू सॉल्व। एक्स प्लस 5 वाई -22 15 अपॉन रूट 35। फिफ्टीन अपॉन रूट 35 34। नेक्स्ट क्वेश्चन। टाइप थोड़ा सा बदल रहा है, इसी को पॉइंट है। लाइन चेंज करता हूँ, 2 y करता हूँ। आप बताइए, फाइंड द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ 4 5 फ्रॉम द लाइन एक्स प्लस 2 y -22। सब लोगों को कैलकुलेट कर रहे हैं। एंड परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ पॉइंट फ्रॉम द लाइन। ओके, पॉइंट है हमारा 4 5। 4 5 इसको हम कहेंगे एक्स वन वाई वन पॉइंट सी। इक्वेशन ऑफ लाइन एक्स प्लस 2 y -22 0 एक्स प्लस 2 y -22 0। तो दिस इज ए एक्स प्लस डी वाई प्लस सी इक्वल टू 0। डी इक्वल टू मॉडुलस ऑफ ए एक्स वन डी वाई वन। अपॉन रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस डी स्क्वायर
ए कितना है, थ्री, थ्री इंटू फोर प्लस टू इंटू फाइव माइनस 23, रूट ऑफ 9 प्लस 4, 3 पावर 12, 2 5 10 माइनस 22 अपॉन रूट 13, 12 प्लस 10 22, 22 माइनस 22 जीरो, जीरो अपॉन रूट 13 दैट इज जीरो, डिस्टेंस जीरो। डिस्टेंस क्यों जीरो है उसका, व्हाई इज द डिस्टेंस फ्रॉम द लाइन इज जीरो, गिव मी द आंसर ऑल ऑफ यू, कंपलसरी टू ऑल ऑफ यू, व्हाई द डिस्टेंस ऑफ द पॉइंट इज जीरो फ्रॉम द लाइन। And the distance of point from the line is zero. ये कंसेप्ट बताना था मुझे आपको, ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस का कंसेप्ट नहीं बताना था, ये तो सिंपल फॉर्मूला। When does the perpendicular distance, when does distance of a point is zero? कब रहता है जीरो? कब रहता है जीरो? नहीं, किसी भी पॉइंट का लाइन से डिस्टेंस कब जीरो रहता है? नो, थिंक, ये पॉइंट का लाइन से डिस्टेंस जीरो आया ना, ये लाइन थी और ये पॉइंट था उसका, यस द पॉइंट लाय ऑन द लाइन, अगर वो पॉइंट लाइन के ऊपर है तो उसका डिस्टेंस जीरो होता है ना। इफ अ पॉइंट लाइज ऑन अ लाइन देन इट्स डिस्टेंस इज जीरो, नो अदर आंसर, राइट डाउन, इफ अ पॉइंट लाइज ऑन अ लाइन, राइट डाउन द फॉर्मूला, इफ अ पॉइंट लाइज ऑन अ लाइन, सिंपली बता सकता था बस अलग तरह से बता, इफ अ पॉइंट लाइज ऑन अ लाइन, अगर पॉइंट लाइन के ऊपर है कोई भी हॉरिजॉन्टल कैसे भी लाइन बता रहा हूँ आपको, पॉइंट लाइज ऑन अ लाइन, वाई जीरो वगैरह कुछ जरूरत नहीं, पॉइंट लाइज ऑन अ लाइन, पॉइंट लाइज ऑन अ लाइन, परपेंडिकुलर डिस्टेंस इज जीरो, परपेंडिकुलर डिस्टेंस इज जीरो, पॉइंट अगर लाइन के ऊपर है तो उसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम लाइन, लाइन से डिस्टेंस जीरो होता है। दूसरा और एक फॉर्मूला हम बताने जा रहे हैं आपको, वाई जीरो नहीं, अवली शो, अवली वेरीफाई दैट लाइन पॉइंट लाइज ऑन द लाइन, पॉइंट लाइज ऑन द लाइन इज परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम लाइन इज जीरो, कोई भी लाइन के ऊपर पॉइंट हो तो ऊपर उसका डिस्टेंस जीरो रहेगा ना, हाँ ये जीरो रहता है उसका डिस्टेंस, परपेंडिकुलर एक पॉइंट जब लाइन के ऊपर होता है तो उसका डिस्टेंस जीरो होता है। तो क्लियर क्वेश्चन है, विच ऑफ द फॉलोइंग फॉलोइंग पॉइंट लाइज ऑन द लाइन, ऑप्शन ए एक्स वन वाई वन, इफ ax1 equation of line is ax plus by plus c equals to 0, x1 y1 ax1 plus by1 minus c equals to 0, x1 y1 x1 y1 is ax1 minus by1 plus c equals to 0, x1 y1 is एक वन प्लस डी वाई वन
equals to 0. X1, Y1 is H1 plus BY1 plus C equals to 0. On the point. मतलब कौन से कंडीशन में? अंडर व्हाट कंडीशन द पॉइंट विल लाइज ऑन? ए इज नॉट योर आंसर, बी इज नॉट आंसर. क्वेश्चन देख लो, बाद में बताओ. राइट डाउन द क्वेश्चन. अभी भी बताओ. ऑप्शन डी है. नेक्स्ट. What is the perpendicular distance? 0, 0 from the line 2x plus 3y equals to 0. Option D था. D. अब दूसरा क्वेश्चन है, what is the perpendicular distance of 0, 0 from the line 2x plus 3y equals to 0? पहले आप फॉर्मूला सीख गए. अब ये भी सीख गए कि पॉइंट का कब लाई होता है, बट वो मैंने डिटेल में नहीं बताया. व्हाट इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ 0, 0 फ्रॉम द लाइन 2x प्लस 3y इक्वल्स टू 0. जीरो जीरो का 2x प्लस 3y इक्वल्स टू 0 से कितना डिस्टेंस है? नहीं समझे? चलो, अगर x1 y1 है पहला स्टेप में, x प्लस 3y प्लस 3 इक्वल्स टू 0, तो ax1 प्लस 3y1 प्लस 3 इक्वल्स टू 0 होता है. फॉर्मूला लिख लो. अगर एक साधा पॉइंट लाइन के ऊपर है तो ये पुट करने के बाद वैल्यू 0 आता है. पॉइंट लाइन ऑन द लाइन तो परपेंडिकुलर डिस्टेंस 0. पॉइंट लाइज ऑन द लाइन इसका परपेंडिकुलर डिस्टेंस 0 होता है. एग्जांपल फिर से तो पूछते हैं, व्हाट इज द डिस्टेंस ऑफ 0, 0 फ्रॉम 3x प्लस 5y प्लस 7 इक्वल्स टू 0. फॉर्मूले यूज करना है जो मैं एक्सटेंट फॉर्मूले यूज करना है. फॉर्मूले एक्स प्लस फाइव वाई प्लस सेवन
d equals to 3 into 0, 5 into 0, समझ में आ रहा है, 3x1 plus 5y1, ax1 plus 7 upon root of 9 plus 25, अब बताइए कितना आएगा, न्यूमरेटर क्या आएगा, 7, न्यूमरेटर 7 आएगा, न्यूमरेटर 7, what about denominator 34, okay, the problem was about the perpendicular distance of point from the line, now next, डिनोमीटर होगा रूट ऑफ 9 प्लस 25 रूट 34 परपेंडिकुलर डिस्टेंस बिटवीन टू पैरेलल लाइन नेक्स्ट फॉर्मूला पहले कंसेप्ट सीख लो दो पैरेलल लाइन कैसे रहते हैं एक्स प्लस डी वाई प्लस सी जीरो ये भी सेम रहेगा सी वन बदलेगा एक्स प्लस डी वाई प्लस सी टू जीरो तो फॉर्मूला है देखिए d इक्वल्स टू मॉडुलस ऑफ इधर आपको सी वन माइनस सी टू लिखना है रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर लिखना है लिख दो फॉर्मूला है d इक्वल्स टू मॉडुलस ऑफ सी वन माइनस सी टू रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर ये दो लाइन के बीच का डिस्टेंस है टू पैरेलल लाइन x plus b y plus c 1 only change in constant a and b are same so line parallel also a 1 upon a 2 equals to b 1 upon b 2 nahi kal jaise tumne bataya tha ha do parallel line ka distance so a parallel line jo distance hai iska formula hai ye jo formula hai iska distance ke liye सिर्फ कॉन्स्टेंट का डिफरेंस